बस। हैं? क्या तुम? हेलो व्यूअर्स, हमारे सामने मिस्टर मोहित कुमार और इनकी माताजी बैठी हैं। इनकी माताजी को साइटिका की प्रॉब्लम थी और इनके दोनों पैर में नमनेस आ रही थी और पेन था दोनों लेग्स में, और लोअर लंबर में भी इनके प्रॉब्लम थी, जिस वजह से इन्हें साइटिका की पेन आ रहा था। आज हमने इन्हें कायरोप्रैक्टिक का ट्रीटमेंट दिया है। चलिए मैडम और सर से जानते हैं कि हमारा ट्रीटमेंट लेने के बाद मैडम को कितना रिलीफ है और कैसा महसूस कर रहे हैं। सर आप बताइए। मैं जब माताजी को पहली बार यहाँ लाया था तो उनको बहुत ज़्यादा साइटिका की वजह से पेन था, चलने में दिक्कत थी, झंझनाहट रहती थी, हाथ पैरों में तो सुनपन सा रहता था। तो जब से कायरोप्रैक्टिक मैंने कराई है डॉक्टर काशिफ खान जी के यहाँ लाकर, तो उन्हें से पहले से ज़्यादा 80% रिलीफ हो गया है। और हमने कोई मेडिसिन वगैरह? नहीं, सबसे खास बात यह है इसमें कोई मेडिसिन नहीं है, कोई ऑपरेशन नहीं है। सबसे खास बात यही है, कायरोप्रैक्टिक जो है एक नई पद्धति है, इसके द्वारा आप आसानी से इसमें इलाज करवा सकते हैं। सर हमारे व्यूअर्स से कोई मैसेज देना चाहेंगे? बिल्कुल, डॉक्टर काशिफ खान जी के यहाँ आप एक बार जरूर आइए और कायरोप्रैक्टिक द्वारा अपना इलाज करवा के देखिए। एक बहुत अच्छी पद्धति है, इसमें कोई ऑपरेशन की, कोई दवाई की, कोई ज्यादा खर्चा नहीं बैठता आपका। धन्यवाद सर। ओके। हमारे पास साइटिका, सर्वाइकल और डिस्क बल और स्लिप डिस्क का परमानेंट इलाज है। हम बिना इंजेक्शन और बिना मेडिसिन के इसका इलाज करते हैं और हमारे पर साइंटिफिक और नेचुरली तरीके से हमारा ट्रीटमेंट है, जो कि बहुत ही सेटिस्फैक्टरी ट्रीटमेंट है। इसमें ना ही आपको, अगर आप कोई इससे पीड़ित हैं, इस समस्या से जूझ रहे हैं, तो आप एक बार हमारे पास जरूर आएं। ऊपर वाले की कृपा रही, आप हमारे पास से ठीक होकर जरूर जाएंगे। धन्यवाद।